हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल मिसलेनियस नॉलेज में। तो फाइनली जो है बीएसएससी के द्वारा ऑफिशियली नोटिस जारी कर दिया गया है टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 18 जून 2021 का ही अपडेट है। तो देखिए लिखा हुआ है, फर्स्ट पैरा को पढ़ते हैं। ज्ञापन संख्या जो दिया हुआ है आपका 14, प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। मतलब कि जो इस परीक्षा को पास कर चुके हैं उनको शीघ्र ही एग्ज़ाम होगा, इसलिए हम लोग जो है तैयारी में लग जाएं। और देखिए फर्स्ट में लिखा हुआ है, टंकन जांच परीक्षा अंग्रेजी एवं हिंदी कंप्यूटर पर ली जाएगी। तो ये क्लियर हो गया है कि हमारा एग्ज़ाम जो होगा वो कंप्यूटर पर होगा। सेकंड नंबर में लिखा हुआ है, हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट के रेमिंगटन गेल कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। ये भी हम लोग को क्लियर हो गया। हिंदी में जो है मंगल फॉन्ट होगा और लेआउट जो होगा वो रेमिंगटन होगा। तीसरा नंबर में हमारा जो लिखा हुआ है, हिंदी टंकन जांच परीक्षा जो है 30 के स्पीड से होगी, ये इसमें दर्शाया गया है। और नंबर 4 में जो दर्शाया गया है, अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा जो है वो टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट के क्वेरिटी कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। और 5 नंबर में लिखा हुआ हमारा अंग्रेजी टंकन का जो स्पीड है वो 35 का स्पीड होगा और टाइम जो हमारा है वो 10 मिनट का टेस्ट होगा। और 6 में इसी तरह से आप पढ़ सकते हैं। और नीचे लिखा हुआ है, अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहेंगे। तो उम्मीद है ये नोटिस आपको अच्छा लगा होगा। यदि हमारा जानकारी आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।